हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों आ गया हूँ आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो आज हम फिर से डेमो करने वाले हैं क्रायोप्रैक्टिक बेड का। तो दोस्तों ये कुछ न्यू मॉडल में आपको मिल जाता है बेड। क्वालिटी भी आप देख पा रहे हैं, कुछ अलग दिख रही होगी आपको और वीडियो जो हमने पहले बनाई हुई है उससे। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसका डेमो करके दिखाता हूँ, इसमें आपको कैसी क्वालिटी मिल जाती है और क्या क्या फंक्शन मिल जाता है और आपको कैसे यूज़ करनी है। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए। तो दोस्तों इसमें आपको 5 फोल्ड मिल जाते हैं। 4 फोल्ड ये हो गया आपका इस तरफ का और एक हेडरेस्ट हो गया आपका कुछ इस टाइप का। तो मैं अभी आपको बताऊंगा कि हेडरेस्ट और सब चीज़ को कैसे यूज़ करना है। तो ये जो आपके 4 फोल्ड मिल जाते हैं इसमें आपको 3 ड्रॉप मिल जाता है। एक इसमें मिल जाता है आपको ड्रॉप, और एक इसमें मिल जाता है, और एक इसमें, और हेडरेस्ट में भी आपको ड्रॉप मिलता है। और दोस्तों आपको लंबर के लिए ये 2 सपोर्ट मिल जाते हैं, जैसा आप देख पा रहे हैं। इसको आप चेंज भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जितनी भी आपको एडजस्ट करनी हो अंदर बाहर आप कर सकते हैं। अगर आपको कम करनी है आप कम कर सकते हैं, ज़्यादा करनी हो ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये आपका ट्रैक्शन के लिए हो गया। तो मैं आपको एक बार ड्रॉप चेक करा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस सर्वाइकल लंबर वाले इसको हम साइड कर देंगे, इसको हम नीचे रख देंगे आराम से। अब हम आप तो दोस्तों पहला ड्रॉप हम यूज़ करेंगे। ड्रॉप लगा दिया हमने कुछ इस तरीके से। अगर आपको ड्रॉप टाइट लग रहा है तो आप उसको लूज भी कर सकते हैं, आपको नीचे नोब दिया हुआ है तो आप उसको लूज भी कर सकते हैं। अब हम दूसरा ड्रॉप यूज़ करेंगे। कुछ इस तरीके से। तीसरा ड्रॉप यूज़ करेंगे। तो दोस्तों ये था 3 ड्रॉप। अगर हमें हेडरेस्ट को यूज़ करना है तो हेडरेस्ट को भी हम यूज़ करेंगे। तो दोस्तों जैसे आप हेडरेस्ट देख रहे हैं, हेडरेस्ट में आपको ऊपर नीचे भी हाइट कर सकते हैं और इसका एंगल भी चेंज कर सकते हैं। तो जैसे हमें एंगल चेंज करना है तो एंगल हमें नीचे करना है तो ऐसे करेंगे हम। तो जितना हमें एंगल चाहिए उतनी एंगल को हम नीचे कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से। तो ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं करना है। इसमें आपको एक ब्रेक दिया हुआ है, ये देखिए ब्रेक को आपको दबाना है, ये नीचे चला जाएगा। जितना भी आपको नीचे ले जाना और नीचे करना और नीचे जाएगा पूरा। ये हो गया पूरा नीचे, और आपको ब्रेक छोड़ देना। जैसे हमने ब्रेक दबाया ये अपने आप ऊपर आ जाएगा फिर बस। अब अगर हमें हाइट को ऊपर नीचे करना है दोस्तों, तो इसके लिए सामने वाला ब्रेक है, तो इसको हम यूँ दबाएंगे, छोड़ेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा। चलो तो दोनों, अगर हमें इसको नीचे करना है तो ब्रेक को दबाना है। तो दोस्तों ऐसे ब्रेक दबाना है और नीचे करना है पूरा, और ब्रेक को छोड़ देना, ये वहीं लॉक हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको यूज़ करना है बेड को। और आपको जैसे इसकी लंबाई आपको दिख रही है, इसकी अगर आपको लंबाई बढ़ानी है या लेग के लिए सीट को ऊपर नीचे करना है तो ये भी आप कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से ये बाहर आ जाएगा जितना भी आपको चाहिए। अगर इसको आपको ऊपर करना है तो इसको हम यहीं टाइट कर देंगे। तो दोस्तों आप क्वालिटी देख पा रहे हैं, क्वालिटी आपको कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं मिलेगा। बहुत बढ़िया क्वालिटी आपको मिल जाती है। नीचे भी चला जाएगा, अगर आपको ऊपर करना है तो ऊपर भी कर सकते हैं, और आपको वहाँ पे टाइट कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको सारे फंक्शन यूज़ करने हैं। अब हम बेड की हाइट बढ़ाएंगे। रिमोट ले लेंगे, तो रिमोट ले लेंगे हम।
अब हाइट बढ़ाएंगे। तो दोस्तों ये हाइट फुल हो रही है इसकी, तो ये सबसे फुल हो गई। और सीट को हम अंदर कर देंगे। दोस्तों रिमोट रखने के लिए भी आपको स्टैंड दिया गया है, आप अपना स्टैंड को वहाँ टांग सकते हैं, दोनों तरफ दिया हुआ है आपको। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जाम कर देंगे। तो दोस्तों ये सबसे ज़्यादा हाइट है, अगर हमें सबसे कम करना है तो सबसे कम करके देखते हैं। तो दोस्तों ये सबसे कम हाइट हो गई इसकी। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा डेमो चायरोप्रैक्टिक बेड का। तो डेमो कंप्लीट होता है। थैंक यू।